तो फाइनली गाइस हमारा नया पार्सल जो कि अभी अभी फ़िलहाल में आया हुआ था, तो देख सकते हो ये पार्सल। फिर हम इसे अनबॉक्सिंग कर रहे हैं गाइस, जो कि कीबोर्ड आया हुआ है, हमने मंगाया था। तो फाइनली पूरा अनबॉक्सिंग इसको करते हैं, देखते हैं गाइस कैसा है क्या है। तो फाइनली देख सकते हो ऐसा रैपर में था, तो जो कि काफ़ी मस्त है। और ये देख सकते हो गाइस, रुको, ऐसा कीबोर्ड है, एक नंबर मस्त गाइस। मुझे देख सकते हो, आपको मैं पूरा एकदम बढ़िया से दिखा देता हूँ आगे पीछे। वायर्ड कीबोर्ड है गाइस, मैंने वायरलेस नहीं मंगवाया है, वायर्ड कीबोर्ड है जो कि ठीक रहेगा मेरे हिसाब से। यहाँ पे दिखा रहा, लेकिन वायर्ड कीबोर्ड है। पूरा आप लोग को अच्छे से मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसका व्हाट्सअप फेसबुक भी दे रखा हुआ है। चलो हम लोग से इससे क्या लेना देना, हम लोग इसे फाइनली अनबॉक्स करते हैं अच्छे से। तो फाइनली खुल रहा है, चलो हाँ। तो फाइनली गाइस आ रहा है बाहर हमारा नया चमचमाता हुआ कीबोर्ड। तो फाइनली इतना मस्त रैपिंग के साथ आया हुआ था गाइस, फाइनली देख सकते हो। तो ठीक है गाइस, वैसे तो मुझे ठीक ही लग रहा है, अच्छा है गाइस। आप लोग को मैं दिखा देता हूँ, रुको। ये इसका वायर्ड है जो कि ठीक ही ठाक है, उतना लंबा भी नहीं है, लेकिन एक नंबर है। तो गाइस फाइनली पीछे से कुछ ऐसा लुक दिखता है, जो कि देख सकते हो ठीक ही है। लेकिन गाइस काफ़ी लाइट वेट है, बहुत हल्का है, काफ़ी लाइट वेट है। आप एक उंगली से भी इसे उठा सकते हो। तो फाइनली देख सकते हो, यहाँ है कैप्स लॉक की है, ये सब तो पता ही होगा आप लोग को, यहाँ नंबर डालने के लिए। तो चलो गाइस इसे सेटअप करते हैं, उसके बाद का अपना काम करने के लिए। तो चलो गाइस, कीटेक्स कंपनी का है, जो कि फाइनली देख सकते हो आप लोग। तो गाइस इसी बात पर लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना गाइस। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो कैसा लगा मुझे कमेंट बताना। ये डिब्बा में ये आया था, देख सकते हो, ये डिब्बा है, इसी को मंगाना होगा। तो गाइस मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। चलो गाइस, बाय बाय।